एकोंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न हो वही जे सोची लखवार चुप्पे चुप न हो वही जे लाए रहा लगतार पुखिया पुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सहस्यान पालक हो हे ता इक न चले नाल किव सचियारा होई किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈ ਹੈ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁਖ ਪਾਈ ਹੈ ਕਿਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈ ਆਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਹੈ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਖੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ
ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने सुरत होवे मन बुद्ध है मन्ने सगल भवन की सुध है मन्ने मोह चोटा न खाए मन्ने जम कै साथ न जाए ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने मार्ग ठाक न पाए मन्ने पत्स्यों पर गुड़ जाए मन्ने मग न चले पंथ मन्ने धर्म से ती संबंध हो ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाने मन कोए मन्ने पावे मोख द्वार हो मन्ने परवार साधार हो मन्ने तरै तारे गुरसिख मन्ने नानक पवे न भिख ऐसा नाम निरंजन होए जे को मन जाना मन कोए पंच प्रमाण पंच प्रधान पंचे पावे दरगह मान पंचे सोह दर राजान पंचा का गुर एक ध्यान जे को कह करे विचार हो करते कह करना नाही सुमार धौल धर्म दया का पूत संतोख ताप रखिया जिन सूत जे को बुझा हो वै सचियार तबलै उपर केता भार धरती होर प्रह होर तिसते भारत लै कवन जोर जी जात रंगा के नाव सबना लिखिया बुरी कलाम एह लेखा लिख जाने कोहे लेखा लिखिया केता होए केता तान सवालिया रूप केती दात जाने कौन कूत कीता पसाओ एको कवाओ तिसते होए लख दरियाओ कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख जप असंख भाओ असंख पूजा असंख तप ताओ असंख ग्रंथ मुख वेद पाठ असंख जोग मन रहै उदास असंख भगत गुण ज्ञान विचार असंख सती असंख दातार असंख सूरमोह पगसार असंख मौन लेवलाय तार कुदरत कवन कहा विचार वारिया न जावा एक वार जो तुद भावै साई पलीकार तू सदा सलामत निरंकार असंख मूर्ख अंध घोर असंख चोर हराम खोर असंख अमर कर जाहे जोर असंख गल वढ हत्या कमाहे असंख पापी पाप कर जाहे असंख कूड़े आर कूड़े फिराहे असंख मलेच्छ मल भख खाहे असंख निंदक सिर करै भार नानक नीच कहे विचार वारिया न जावै एक बार जो तुद भावै साई पलेकार तू सदा सलामत निरंकार असंख नाव असंख थाव अगम अगम असंख लो असंख कह सिर भार होए अखरी नाम अखरी सालाह अखरी ज्ञान गीत गुण गाह अखरी लिखण बोलण बाण अखरा सिर संजोग बखाण जिन लिखे तिस सिर नाहे जे फरमाए तिव ते पाहे जे ता कीता ते ता नाओ विन नावै नाही को थाओ कुदरत कवण कहा विचार वारिया न जावा एक बार जो तुद भावै साई भली कार तू सदा सलाम निरंकार ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਹਿ ਰੰਗ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ ਰੁਤਮਾ ਹੋ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣੈ ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ ਏਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆ ਹੈ ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ ਤਾਂ ਕੇ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ ਏਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ ਜੇਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ
ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੁਗ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ। ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹਿ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹਿ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹ, ਏਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹਿ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇਹੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ। ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰੁ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਨ ਏਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਬਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਚ ਪਿਆਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ, ਸੇਈ ਤੁਦਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ, ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਏ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ, ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ, ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਹ, ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ, ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼, ਇਹ ਤੁਰਾਹ ਹੈ ਪਤ ਪਵੜੀਆ, ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ, ਸੁਣ ਗੱਲਾ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ, ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ, ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜ ਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ, ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ, ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ, ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ, ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ, ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਏ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ, ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ, ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ, ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ, ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ, ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ, ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ, ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ, ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਕਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ, ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼, ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ, ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ,
ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ, ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ, ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ, ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ, ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮੈਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ, ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ, ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ, ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ, ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ, ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ, ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ, ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ, ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ, ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ, ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਤੁਮ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਿਕ ਤੇਰੇ, ਤੁਮ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਿਕ ਤੇਰੇ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮ ਪੈ ਅਰਦਾਸ, ਜੀਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੀ ਰਾਸ, ਜੀਉ ਪਿੰਡ ਸਭ ਤੇਰੀ ਰਾਸ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਤੁਮ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਿਕ ਤੇਰੇ, ਤੁਮ ਮਾਤ ਪਿਤਾ ਹਮ ਬਾਰਿਕ ਤੇਰੇ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ, ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ। ਕੋਈ ਨ ਜਾਣੈ ਤੁਮਰਾ ਅੰਤ, ਉੱਚੇ ਤੇ ਉੱਚਾ ਭਗਵੰਤ, ਉੱਚੇ ਤੇ ਉੱਚਾ ਭਗਵੰਤ, ਤੁਮਰੀ ਕਿਰਪਾ ਮੈਂ ਸੁਖ ਖਨੇਰੇ,
तेरी कृपा में सुख घनेरे, तुम मात पिता हम बारक तेरे, तुम मात पिता हम बारक तेरे, तुम्हारी कृपा सगल समग्री तुमरे सूतर धारी, तुम ते हो ए सुहागे अकारी, तुम ते हो ए सुहागे अकारी, तुमरी कृपा हम बारक तेरे, तुम मात पिता हम बारक तेरे, तुम्हारी कृपा में सुख घनेरे, तुम्हारी कृपा तुमरी गत मित तुम ही जानी, नानक दास सदा कुर्बानी, नानक दास सदा कुर्बानी, तुमरी कृपा में सुख घने बारक तेरे, तुम मात पिता हम बारक तेरे, तुम्हारी कृपा में सुख घनेरे, तुम्हारी कृपा में सुख घनेरे, तुम मात पिता हम बारक तेरे, तुम मात पिता हम बारक तेरे, तुम्हारी कृपा में सुख घनेरे, तुम्हारी कृपा में सुख घनेरे, तुम्हारी कृपा शाम
मुझे दुख में दुख नहीं माने, दुख में दुख नहीं माने, जो नर दुख में दुख नहीं माने, दुख में दुख नहीं माने। जो नर दुख नहीं माने, दुख में दुख नहीं माने, जो नर दुख में दुख नहीं माने, दुख में दुख नहीं माने। सुख सुने नर को कीनी, गुरु कृपा जेह नर को कीनी, गुरु कृपा जेह नर को कीनी, गुरु कृपा जेह नर को कीनी। तेह जुगत पशानी, नानक लीन पयो गोविंद सुन, जो पानी संग पानी, नानक लीन पयो गोविंद सुन, जो पानी संग पानी, नानक लीन पयो गोविंद सुन, जो पानी संग पानी, नानक लीन पयो गोविंद सुन, जो पानी संग पानी। लोग मोह अभिमाना, नह निंदिया नह उस्तत जाके, लोग मोह अभिमाना। नह निंदिया उस्तित जाके,
लोभ मोह अभिमाना नहीं निंदिया नहीं निंदिया नहीं निंदिया नहीं उस पे तेजा सिंह जी संगत से सवाल पूछा। बाबा नंद सिंह जी ने संगत से सवाल पूछा कि सिखी की पहली क्लास कौन सी और सिखी की आखिरी क्लास कौन सी। संगत चुप रही।
बाबा नंद सिंह जी दोबारा पूछा, सबने बेनती की पाचा आप कृपा करो सुमत बख्शो। तब बाबा नंद सिंह जी ने सुमत बख्शी। कहने लगे सिखी की पहली क्लास है विनम्रता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। विनम्रता। अब इसके भी कई पहलू हैं। विनम्रता की जरूरत हर क्लास में होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अब कह लिए बेसिक ऑफ सिखी कह लीजिए विनम्रता, और आखिरी क्लास ये शब्द उच्चारण किया बाबा नंद सिंह जी ने। ये आखिरी क्लास है किसी की, आखिरी पढ़ाई कहते ना, आखिरी क्लास, इसके बाद पढ़ाई ही नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये जो शब्द श्रवण कर रहे हैं, जो नर दुख में दुख नहीं माने, नौवे गुरु नानक गुरु तेग बहादुर जी द्वारा उच्चारण किया हो ये शब्द, ये पढ़ाई की आखिरी क्लास है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। उसके बाद आखिर में क्या है, नानक लीन भयो गोविंद सिंह जो पानी संग पानी, फिर गुरु प्रसाद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आखिरी क्लास है भाणा मानना। ये शब्द भाणा मानने का शब्द है, ये शब्द उसके हुक्म को जीने का शब्द है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कमाल है साध संगत जी। गुरु तेग बहादुर साहब जी की अगर हिस्ट्री पढ़ेंगे ना साध संगत जी, हैरानी होती है। सृष्टि के मालिक हैं, अपना बलिदान देने खुद जा रहे हैं, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज द्वारा भेजे जा रहे हैं अपने बेटे द्वारा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुख सुख एक समान हो गया। ये शब्द गुरु तेग बहादुर साहब जी ने केवल उच्चारण नहीं किया है, इस शब्द को जिए हैं वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। प्रैक्टिकल करके दिखाया है, जो नर दुख में दुख नहीं माने, इससे ऊपर क्या अवस्था होगी। दुख है, देखने में लग रहा है दुखी है, पर अंदर से सुखी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुख सने अर पह नहीं जाके, किसी का डर नहीं जिसे, ना किसी से मोह है, कंचन माटी माने, सोना और मिट्टी एक समान है जिसके लिए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। बात चल रही है गुरु प्रसाद कैसे बरते, एक एक पंक्ति को पढ़ो, ये गुरु प्रसाद है। एक एक पंक्ति, सुख सने अर पह नहीं जाके, कंचन माटी माने, न निंदिया न उस्तत जाके, लोभ मोह अभिमाना। निंदिया सुनकर बुरा नहीं लगता, उस्तत सुनकर खुशी नहीं होती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। लोभ नहीं है, मोह नहीं, अभिमान नहीं, अहंकार भी नहीं। हरक सोखते रहे न्यारो नाहे, मान अपमाना, मान अपमान एक समान। आशा मनसा सगल त्याग, जगते रहे निराशा, किसी से कोई आस नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। क्योंकि आस ही दुखों का मूल कारण है, किसी से कोई आस रखते हैं पूरी नहीं होती, दुखी हो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। काम क्रोध जय परसे नाही, तह घट ब्रह्म निवासा, जिस हृदय में वासना छू ना सके, जिस हृदय में क्रोध छू ना सके, उस हृदय में परमात्मा का वास हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आखिर में गुरु कृपा, ये सारे गुण मिलेंगे कभी। गुरु कृपा जह नर को कीनी, ते एह जुगत पछानी। गुरु प्रसाद जहां पर वर्त गया, गुरु की खुशी जहां पर वर्त गई, ये अवस्था की पहचान केवल उसे होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु कृपा जय नर को कीनी, गुरु कृपा भाव प्रसाद, तरस प्रसाद, दया प्रसाद, उसकी मेहर प्रसाद, गुरु प्रसाद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुर कृपा जय नर को कीनी, ते ए जुगत पछानी, नानक लीन भयो गोविंद सिंह जो पानी संग पानी। पानी में पानी मिल गया, अब अलग कौन करे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। अगर गुर प्रसाद वर्त जाए तो आना जाना खत्म हो जाए। गुर प्रसाद वर्त जाए, आत्मा परमात्मा से मिल गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। गुरु कृपा
बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुर प्रसाद, गुरु नानक के मेहर से अब तक जो विचार सांझी हुई है उसमें अब तक हमने कई पहलुओं पर विचार किया कि गुरु प्रसाद वर्ता कैसे है, क्या करना पड़ता है उसके लिए, गाल ना मिलियो, सेव ना मिलियो, मिलियो आया चिंता, इस बारे में भी विचार की। और सेवा सिमरन भी करनी है, मेहनत करनी है, एक पहलू है। दूसरा पहलू विचार किया कि गुरु प्रसाद वर्ता कैसे है, उसका हुक्म मानने से, ये सबसे विशेष पहलू था। तीसरा पहलू है गुरु प्रसाद वर्तता कैसे है। ये तीसरा पहलू महापुरुष बड़ी डिटेल में समझाया करते थे, कहते थे हुक्म मानने की बात तो बाद में आई, मानने की बात तो बाद में आई, पहले मिलाने वाला गुरु से कोई बिचोला तो चाहिए। घर से बोलिए धन गुरु नानक। आप तो बड़े ध्यान से समझना, सीधा गुरु नहीं मिल जाता, गुरु से मिलाने वाला चाहिए। आस प्यासे चित वो दिन रहनी है, कोई संत मिलावे नहीं। साधु की, संत की, जिसे बिचौला कहा गया है, उसके मिले बिना गुरु प्रसाद नहीं वर्तता। घर से बोलिए धन गुरु नानक। उसकी संगत के बिना सारा इतिहास देख लीजिए, सारा इतिहास, सतसंगत के बिना गुरु प्रसाद नहीं वर्तता। घर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। महापुरुष कहते थे गुरु प्रसाद जब वर्तता है तब रजोगुण तमोगुण सतोगुण से चौथे पद पे ले जाता है, चौथे पद पे, इन तीन पदों से ऊपर निर्लेप कर देता है गुरु प्रसाद। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर इन तीन पदों को पार करने के लिए, इस ज्ञान को समझने के लिए बिचौला चाहिए, बिचौला, उसके बिना बात नहीं बनती। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
सारा इतिहास देख लीजिए, सारा इतिहास। कोई सीधा जाके गुरु को नहीं मिल लेता, पहले किसी की संगत होती है, वो गुरु तक पहुंचा देता है। यहां से बोलिए धन गुरु नानक। संतों महापुरुषों साधुओं पीरों फकीरों का काम होता है गुरु से मिला देना, और गुरु का काम होता है निरंकार से एकमिक कर देना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हाँ, किसी की किस्मत में, अब मानो छोटा सा एग्जांपल देता है दास, यहाँ पर कोई सीधा अमृत चकले, पांच बाणियां भी पढ़ने लग जाए, अमृत वाला भी संभालने लग जाए, पर अगर संतों महापुरुषों की संगत नहीं ना, कट्टड़ हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। नाम जपेगा, बंदगी भी करेगा, पर विनम्रता नहीं होगी। नाम जपेगा, अमृत वेले भी उठेगा, हट करके उठेगा, पर दूसरों को तोड़ेगा अपने ज्ञान से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्यों? बिचौला नहीं मिला। आपको पता है, सबको पता होगा ये बात है, कि सांप जब काटता है उसको जहर को मारने के लिए भी जहर की ही काम आती है, दवाई बनती है जहर से, सांप के जहर से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी समझाते थे, महापुरुषों के पास वो कमाई होती है, वो कमाई कि जिससे, जैसे सांप के जहर को सांप का जहर ही काटता है, जैसे लोहे को लोहा काटता है, महापुरुषों की इतनी कमाई होती है कि वो जो हमारे भीतर अहंकार है, जो अंदर सांप के जहर की तरह हमें डस रहा है, ताड़ना करके उस जहर को खत्म कर देते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पता है, मैं अपनी जाती तजुर्बा दास बता रहे हैं यहाँ पर, जब पहले पहले महापुरुषों की संगत होती ना, तो ऐसा लगता है ये महापुरुष तो बड़े अहंकारी हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ज्ञान नहीं होता कि हर बात पे तो नाराज हो जाते हैं, ऐसे नहीं वैसे, ऐसे नहीं वैसे। बहुत देर बाद जाकर बात समझ में आती है, वो अहंकारी नहीं है, बल्कि ताड़ना इसलिए कर रहे हैं, हमारी गलतियां इसलिए निकाल रहे हैं कि हमारा अहंकार खत्म करना है। घर से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जब तक बीच में बिचौला नहीं मिल जाता, तब तक हुक्म किसका मानेंगे। घर से बोलिए धन गुरु नानक। बिचौला एक बड़ी प्यारी घटना है। एक सिख का नाम आया है भाई कमलिया। गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने उसे भेजा है कहीं पर, कि वहां से सेवा लेकर आ, किसी गांव में गया है, वहां से सेवा इकट्ठी करके ला रहा है। रास्ते में जंगल है, ऐतिहासिक घटना है, रास्ते में जंगल है। जब जंगल से गुजर है तो वहां पे सामने आकर डाकू खड़ा हो गया, हाथ में कटार है, कहने का जो कुछ भी है मेरे हवाले कर दे वरना मैं मार दूंगा। भाई कमलिया, जिस पर गुरु अर्जुन देव जी महाराज की कृपा थी, चढ़दी कला वाला सिख था, बिल्कुल भी नहीं घबराया, कहने लगा हाथ जोड़कर, देखो भाई ये अमानत है गुरु अर्जुन देव जी महाराज की, पांचवे गुरु नानक की, मैं वो लेकर जा रहा हूं, जीते जी तो मैं नहीं दे सकता, मुझे मार के लेना है तो ले ली। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। तेरी मर्जी, पर मैं नहीं दे सकता क्योंकि मेरी नहीं है चीज। इस डाकू ने, जिसका नाम इतिहास में आया लखू धाड़वी, इस डाकू ने पहली बार किसी को इतनी निडरता से बात करते हुए देखा और सच बोलते हुए देखा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। क्योंकि डाकू को देख के लोग भाग जाते हैं, डर जाते हैं, रोने लग जाते हैं, ये शांति से खड़ा और कह रहे कि मैं नहीं दे सकता, मारने तो मार ले और मार के ले ले। लखू धाड़वी सोच में पड़ गया कि ऐसा आदमी आज तक नहीं देखा, कहने लगा मैं सच में मार दूंगा,
मुझे मारने में वक्त नहीं लगता, ना जाने मैंने आज तक कितनों को मारा है गिनती नहीं है। कत्ल कर दिया है जिसने मुझे सामान नहीं दिया। मेरे नाम से लोग कांपते हैं, जिस गांव से गुजर जाऊं गांव वाले अपने घर में चले जाते हैं। भाई कमलिया कहने लगा, ठीक है भाई आप जो कह रहे हो ठीक है, पर मैं ये अमानत नहीं दे सकता, गुरु अर्जुन देव जी की है। तो ये लखू धाड़वी हैरान हुआ, निडर था, डर नहीं था इसे किसी का भी। कहने लगा ठीक है, मैं पहली बार किसी की बात पे विश्वास कर रहा हूं, अगर सच में ये तेरी अमानत है, नहीं है, और तू जिनका नाम ले रहा है उनकी है, तो मेरे सामने उनके हवाले कर, मैं तेरे साथ चलता हूं। पर अगर तूने झूठ बोला, ये अमानत तेरी है उनकी नहीं है, तो मैं उनके सामने ही तेरा कत्ल कर दूंगा, मैं नहीं डरता। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भाई कमलिया मान गया, प्रसन्न हो गया, मनी मन क्यों मनी मन प्रसन्न हो गया, क्योंकि वो जानता है कि ये डाकू जा कहां रहा है, गुरु अर्जुन देव जी महाराज के दर्शन करने। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, चढ़ती कल वाला सिख था। मन में प्रसन्न हो गया, भाई ये तो इसके तो कर्म जाग गए, गुरु अर्जुन देव जी महाराज के दर्शन हो जाएंगे इसे। और चल पड़े दोनों। जब वहां पहुंचे, इसने वो अमानत गुरु अर्जुन देव जी महाराज के चरणों में रखी, माथा टेका, कहने लगा पाछा ये आपकी अमानत जो सेवा मिली है। गुरु अर्जुन देव जी महाराज अंतर्जामी पाछा इसे पूछने लगे, ये तेरे साथ कौन आया है, कौन है ये? भाई कमलिया कहने लगा, पाछा मेरा काम था इसे यहां तक लाना, मैं ले आया हूं, बाकी आप जानो और ये जाने। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बात चल रही है गुरुप्रसाद बिना बिचौले के, गुरु की प्राप्ति नहीं होती। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसीलिए तो अरदास में कहा है सही प्यारे मेल, सीधा कह सकते हैं ना सही गुरु मेल, सीधा निरंकार मेल नहीं, सही प्यारे मेल, अपना प्यारा मिला कोई, जिना मिलिया तेरा नाम चितावे। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, पता सीधा नहीं मिलेगा, पहले प्यारा मिलेगा। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। भाई कमलिया इस लखू धाड़वी ढाकू के लिए बिचौला बन गया, पहुंचा दिया गुरु अर्जुन देव जी महाराज तक। अब गुरु अर्जुन देव जी महाराज सृष्टि के मालिक, इसकी आंखों में आंखें डाल के देख कर कहते हैं, कौन है तू, तेरा नाम क्या और करता क्या है? प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसने पहली बार गुरु अर्जुन देव जी महाराज के दर्शन किए, मन की आधी मैल तो वहीं इसकी उतर गई। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और क्या कहता है सात संगत जी, ये जो बात इसने कही ना, बहुत बड़ा ज्ञान देती है, बहुत बड़ा। दास अक्सर ये बात कहता है, क्योंकि महापुरुष अक्सर मुझे ये बात कहा करते, तो ये बात इतिहास में इतनी बार आई है कि एक ये काम जरूर कर लिया करो बस। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने पूछा, तेरा नाम क्या है, करता क्या है? तो उसने झूठ नहीं बोला, सच कहा कि मैं डाकू हूँ, कत्ल करके लूटता हूँ। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, सच बोलने की हिम्मत चाहिए अपने गुनाह कबूल करने की, कि मैं डाकू हूं, कत्ल करके लोगों को लूट लेता हूं। गुरु अर्जुन देव जी महाराज इसकी ये बात सुन के अत के प्रसन्न हो गए कि यहां पर कितने आते हैं झूठ बोलते हैं, ये सामने खड़ा होकर सच बोल रहा है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सच, सच वो चीज है सात संगत जी, थोड़ी देर के लिए तकलीफ दे सकती है, पर लॉन्ग टाइम के लिए बहुत फायदेमंद होती है, सुख देती है। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और जो झूठ है, थोड़ी देर के लिए सुख देता है और लंबे समय तक दुख। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सच तो वो चीज है, 50 जगह पर झूठ बोलना पड़ता है हमें सबको, पर कहते थे कम से कम एक दर छोड़ दो जहां पे सच बोलना है, किसी संत महापुरुष और गुरु के सामने हमेशा सच बोलो। प्यार से बोलिए, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्योंकि डॉक्टर से जाके छिपाएंगे बीमारी को,
तो इलाज कौन करेगा? यहां से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी की घटना याद आ गई। बाबा महार नाम सिंह जी के चोरों की टोली आ गई थी ना, खाना खाने के लंगर मिलेगा, माथा टेकने चले गए बाबा महार नाम सिंह जी के पास। बाबा महार नाम सिंह जी अंतर्जामी, जानते सब कुछ है, पूछते क्या काम करते हो, सब चुप, कोई कुछ नहीं बोल रहा। पर एक छोटी लड़की जो साथ में थी, 14-15 साल की उम्र बताई गई उसकी, बाबा महार नाम सिंह जी जब उससे पूछा क्या काम करते हो, तो उसने सच बोल दिया कि हम चोरी करते हैं। ऐसे बोलिए धन गुरु नानक। बाबा महार नाम सिंह जी इतने प्रसन्न हो गए, उसके पूरे रिश्तेदार उसके घर वाले उसे घूरने लगे, तूने सच क्यों बोला? पर उसने सच बोला महापुरुषों के सामने, एक छोटी बच्ची ने। बाबा महार नाम सिंह जी प्रसन्न हो गए। उसके हाथ में लोहे की छड़ी थी, वो कहने लगे छड़ी अगर तू हमें दे दे हम तुझे रानी बना देंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक बहाना, वो लड़की ने वो छड़ी दे दी, महापुरुषों ने छड़ी ले ली, वो लोग चले गए, बात आई गई हो गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। चोरी करते हुए पकड़े गए, जेल में पहुंच गए, राजा ने कैद कर दिया। उस समय राजा महाराजों का जमाना था, राजा पटियाले वाले सब राजा थे उसमें। अब राजा काफी समय बाद, राजा ना उस जमाने में जेलों की तहकीकात करते थे, और जिसे दिल आया छोड़ दिया, जिसे दिल आया फांसी की सजा दे दी। राजा तहकीकात करने निकला, इस लड़की को देखा, उस पर मोहित हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वचन वर्तने थे बाबा महार नाम सिंह जी के। खूबसूरत लड़की देखी, पूछा इसके बारे में पता किया, और उससे पूछा क्या वो उनकी रानी बनेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो लड़की रानी बनी, उस राजा से उसकी शादी हुई, और वो लड़की उस जमाने में उसे याद आई बात कि उसने सच कहा था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और वो एक बहुत प्यारा वस्त्र सिलाकर, बहुत ही महंगा, और एक बाबा महार नाम सिंह जी के पास लेकर आई रानी बनकर, जैसे राजाओं वाले कपड़े होते हैं। आज भी बुच्चो साहब में उन कपड़ों के दर्शन कराए जाते हैं, वो छड़ी के दर्शन भी दास ने किए हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसे कहते हैं सैनसन की छड़ी, क्योंकि वो सैनसन की रानी बनी थी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक चोर को रानी बना दिया, प्रसन्न हो गए क्योंकि उसने सच बोला कि हम चोरी करते हैं। यही काम कर दिया लखू धाड़वी डाकू ने। गुरु अर्जन देव जी महाराज से कह दिया कि मैं डाकू हूं, कत्ल करके लूट लेता हूं। सात संगत जी इतिहास में लिखा है, पर महापुरुष भी ये बात सुनाया करते थे। गुरु अर्जन देव जी महाराज ने ऐसी दृष्टि से उसे देखा, ऐसी दृष्टि से जिसके बारे में वाणी कहती है अमृत दृष्ट पे कह हुए संत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो दृष्टि गुरु नानक पातशाह ने सज्जन ठग पर डाली थी, जब वो ठग था, अब तो सज्जन संत है वो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो दृष्टि गुरु नानक पातशाह ने कौडे राक्षस पर डाली थी, वो दृष्टि गुरु अर्जन देव जी ने लखू धाड़वी पर डाली, डाकू से संत बना दिया क्षण में, एक क्षण में। और आप जानकर हैरान होंगे, ये लखू धाड़वी कौन? जिसने कहा था बुद्धू तेरा आवा कच्चा, वो ब्रह्म ज्ञानी लखू, यही डाकू लखू धाड़वी था जिसने हजारों कत्ल किए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। आप जरा विचार करो, एक डाकू जो हजारों कत्ल कर चुका है, वो गुरु प्रसाद बरताने पे आया, संत बना दिया, संत भी ऐसा कि जिसके कहने का वो टाल नहीं सकते, जिसने जपजी साहब जी के बाणी को अपने हृदय में बसा लिया, 25 पाठ अमृत वेले का नेम, सारा हिस्ट्री जो पहले दास ने बताई, लखू के भाई लखू के, यही भाई लखू पहले डाकू लखू धाड़वी था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वर्त गया ना गुरु प्रसाद, कैसे वर्ता? पहले मिला बिचौलिया भाई कमलिया, फिर कैसे वर्ता? महापुरुषों के सामने, गुरु के सामने सच बोला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। प्रसन्नता ले ली। कल जो हमने शब्द पढ़ा था उसमें यही था, गुरु की प्रसन्नता मिल जाए गुरु प्रसाद वर्त जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुर कृपा जय नरको कीनी, तह ए जुगत पछानी। जिस पर गुरु ने तरस किया, ये जुगती उसी के ही समझ में आई, उसने ही अपने जीवन में ढाली, और फिर क्या हुआ? नानक लीन पयो गोविंद स्यो, जो पानी संग पानी। नानक लीन पयो गोविंद स्यो, जो पानी संग पानी। नानक लीन पयो गोविंद स्यो, जो पानी संग पानी। पातशाही दसवीं कवियों बाज बेनती चौपाई, हमरी करो हाथ दे रचा। पूरन होए चित के इच्छा, तब चरणन मन रहे हमारा। अपना जान करो व्रत पारा, हमरे दुष्ट सब है तुम कावो। आप हाथ दे मोए बचावो, सुखी बसे मोरो परवारा। सेवक सिख सब है कर तारा, मोर अच्छा निज कर दे करिए। सब पैरन को आज संगरिए, पूरन होए हमारी आशा। और भजन के रहे प्यासा, तुम्हें छाड़ कोई और ना त्याओ। जो पर चाओ सो तुम ते पाओ, सेवक सिख हमारे तारिए। जन सत्र हमारे मारिए, आप हाथ दे मुझे उभरिए। अर्ध काल का त्रास नवरिए, पूजो सदा हमारे पछा। यस तुझ जो करियो रचा, राख लियो मुझे राखण हारे। साहिब संत साहिब प्यारे, दीन बंद दुष्टन के हंदा। हो पुरी ततर दस कंता, काल पाए ब्रह्मा बप तरा। काल पाए सब जो अवतरा, काल पाए कर विष्ण प्रगासा। सकल काल का किया तमासा, जमन काल जो की शिव कियो। वेद राज ब्रह्मा जो थियो, जमन काल सब लोक सवारा। नमस्कार है ताए हमारा, जमन काल सब जगत बनायो। देव दैत जग छन उपजायो, आद अंत के अवतारा। सोई गुरु समझो हमारा, नमस्कार तिस ही को हमारी। सकल प्रजा जिन आप सवार, सेवकन को शिव गुण सुख दियो। सतरन को पल मोहबत कियो, कट कट के अंतर की जानत। भले बुरे की पीर पछानत, चीटी ते कुंजर अस्तोला। सब पर कृपा दृष्टि कर भूला, संतन दुख पाए ते दुखी। सुख पाए साधन के सुखी, एक एक की पीर पछान। कट कट के पट पट के जान, जब उदकर्क करा कर तारा। प्रजा तर्क तब दे अपारा, जब अकर्क करतो कब। मैं मिलत देता
हर सब जेते बदन श्रेष्ठ सब धार आप आपने बोझे उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ तांका मूल उचार तुभेदा को पेव न पाप तुभेदा तांको कर्मान अनुमान महामूड कछ भेद न जान महादेव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पिन पिन तो तुमरा लखा न जाए पसारा कुछ सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयो राव कई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा हव बैठा समट प्यो संक्रिय फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंभव अवरक्षा मेरी तुम करो दुष्ट जिते उठवते उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तब सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे उर्क जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहारो आके ताप तनक मोहर और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा अब पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोग ते खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दोक ते ले ओ बचाए खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारे सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दोक ते ले ओ राम कली महला तीजा नंद क्यूंकार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरु दा पाया छै जिसे ते कर्म दिया बहाया राग रे तन परवार परिया शब्द गावने आईया सबनो तलाओ हरे के मन ने बसाया कहे नानक आनंद होआ सतगुरु मैं पाया हर नाल रतु मन मेरे दुख सब विसारना अंगीकार करे तेरा कार्य सब सब नांग लसमरत स्वामी सुख मनो विसारे साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन वसावे कहे नानक सच्चे साहिब क्या नहीं कर तेरे सच नाम मेरा आधारो सच नाम आधार विराज पूरा सब आया कर शांत सुख मन आयु से जिन इच्छा सब पूजाइया सदा कुर्बान किता गुरु भेटो जिस दिया ए बढ़ाया कहे नानक सुनो संतो सब तरो पे आरो सच नाम मेरा आधारो वजे पंच शब्द जगर सभागे कर सभागे सब दवाजे कल्ला जिंदा पंच दो तुद वस कीते काल कंड कुमारिया करम पाया तुझने को से नाम हर के लागे कहे नानक तैस को अतित कर अनदवाजे अनंत सनावट पागे सगल मनोर कुरे पार ब्रह्म प्रपाया उत्र सगले बसुरे रोग संताप तेरे सुने सच्चे संत सजन पैसर से पूरे गुर के जाने सुनते मुने कहते पवित्र सतगुरु रहा पर पूरे अंत नानक गुरु चरण लागे चरण लागे गुरु चरण लागे वाजे अनहद तूने जी आनंद सुनो वड पागियो सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महत दिवस रात दो दाया खेले सगल जगत चंगियाईया बुरियाईया वाचे धर्म हदूर करमी आपो अपनी के नेड़े के दूर
जिनी नाम ते आया गए मुसकत काल नानक ते मुख उजले केती छुटी ना भुला चुका दिखीवा बख्शनी फतेह बुलाओ वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। शुकराना शुकराना सतगुर तेरा शुकराना सारे बोलो शुकराना शुकराना सतगुर तेरा शुकराना सारे बोलो आज भी तेरा शुकराना कल भी तेरा शुकराना तेरा शुकराना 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 सतगुर तेरा शुकराना हर सुबह तेरा शुकराना हर शाम तेरा शुकराना हर सुबह तेरा शुकराना हर शाम तेरा शुकराना हर सुबह तेरा शुकराना हर शाम तेरा शुकराना सबसे पहले तो उसने हमको मानुख जन्म बख्शी दे अरोगता बख्शी फिर हमें गुरु नानक जैसा गुरु बख्शे फिर उसने हमें संतों का सत्संग बख्शे सत्संग बोलो श्री दुनियावी चीजें मिल जानी कोई बड़ी बात नहीं। धनधन बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे थोड़े भागों से पुत्र मिल जाता है थोड़े भाग हों मकान अपना बन जाता है थोड़े भाग हों नौकरी अच्छी लग जाती है पर जब बड़े भाग होते हैं तो सत्संग की ये घड़ी नसीब होती है। शुक्राना करें अपने गुरु का हे सतगुरु आपने कृपा करके हमें इस वक्त अपनी शरण में रखा नहीं तो कोई इस वक्त अस्पतालों में पड़ा
कितनी पीड़ा सह रहा है, कोई क्लबों में बैठा शराबें पी रहा है, कोई विचारों में बरत रहा है, कोई कहां भटक रहा है, पर तूने कितनी कृपा की हमारे अवगुणों को ना देखते हुए भी हमको अपने चरणों में जगह बख्शी, कृपा करनी जिस तरह आज बख्शी है ना जगह, इस तरह रोज थोड़ी सी जगह दे दिया, बहुत सारी नहीं मांगते, उच्चारण करो श्री नामदेव जी कहते हैं, भगत नामदेव जी, जहां जहां ध्रुव नारद टेके नैक टिकावो मोरे, हे प्रभु जहां ध्रुव भगत को रखा है ना, जहां नारद मुनि जी को रखा है, बस उसी सत्संग में ना मुझे भी एक छोटी सी पीड़े जितनी जगह बख्श दे, ताकि मैं चौकड़ा मार के बैठ जाया करूं, लातें फैला के बैठने के लिए, आराम से लेटने के लिए जगह नहीं मांगता, बस थोड़ी सी जगह मांगता हूं कि तेरे चरणों में बैठने की जगह मिल जाए। साथ संगीत शुक्राना करो। एक नौकरानी राजे के दरबार में रोज झाड़ू दिया करती थी, संत हमारे कथा सुनाते थे, संत सुजान सिंह जी। राजे को तरस आ गया, बिचारी बूढ़ी हो गई है, उसने एक कीमती सुच्चा लाल दे दिया, उसको फेंक दिया, वो पल्ले से बांध के घर ले गई। राजे ने कहा चलो इसकी गरीबी कट गई, अब ये झाड़ू नहीं देगी, सुख से बाकी का जीवन निर्वाह करेगी, बहुत धन मिल गया इसको, सुच्चा लाल दे दिया। तो राजे ने क्या देखा, अगले दिन सुबह वो नौकरानी फिर झाड़ू दे रही है। पूछा अरे तुझे कल इतना कीमती लाल दिया तो आज फिर झाड़ू देने आ गई, अभी तेरा पेट नहीं भरा? बोले नहीं महाराज ऐसी बात नहीं है, धन तो बहुत मिल गया, साथ पुश्ते बैठ के भी खाएं तो ना खत्म हो, पर मैं तो झाड़ू इसलिए देने रोज आती हूँ, आज भी दे रही हूँ कि जिस झाड़ू देने की कृपा से मुझे लाल मिला है वो झाड़ू कैसे छोड़ दूं। तो तेरे दरबार में कोई एक लाल है, पता नहीं फिर कब कृपा कर दे। तो हमारे संत बोलते थे भाई ये गुरु का शुक्राना नहीं करने आया, इतनी दातें गुरु से ले ली, मानुख जन्म भी ले लिया, श्वास भी ले लिए, देर रोकता भी ले ली, धिया पुत्र भी ले लिए, मकान भी ले लिए, मोटर गाड़ियां भी ले ली, फिर एक बारी शुक्राना नहीं करने आया तो अकल तो नौकरानी जैसी भी ना रही ना भाई, इतनी अकल तो रख लो। एक छोटे से बच्चे को चॉकलेट दे दें वो भी प्यार से कह देता है अंकल थैंक यू। तो तुम्हें गुरु नानक, तुम्हें परमेश्वर, तुम्हें सतगुरु इतना कुछ दे रहा है, सुबह उठ के एक बारी तो कह दियो शुक्राना शुक्राना सतगुरु तेरा शुक्राना। आज भी तेरा शुक्राना, कल भी तेरा शुक्राना, आज भी तेरा शुक्राना, कल भी तेरा शुक्राना, रोज रोज तेरा शुक्राना, सतगुर तेरा शुक्राना। ऐसा ना हो मीठे मीठे पदार्थ खाने वक्त तो शुक्राना कर दे, क्योंकि ये जीवन है कभी पाना भी मनन का समा आ जाता है। बोलो श्री वाहे। लुकमान हकीम हुए हैं बहुत बड़े, उसको मंडी में से मालिक खरीद के लाया, गुलामों की मंडी से लुकमान हकीम को, छोटा सा था, तो मालिक कहने लगा लुकमान आज मुझे मन करता है मैं खरबूजा खाऊंगा, लेके आओ। तो वो गया ले आया, मालिक के आगे रखा, मालिक ने जब खरबूजे को काटा, फाड़ी मुंह में डाली, बड़ा कड़वा, सारे खरबूजे मीठे नहीं होते, इसलिए संगत में भी सारे सेवादार मीठे नहीं होते, कई कड़वे भी होते हैं। बोलो प्यार से श्री वाहे। तो जब उसने फाड़ी मुंह में रखी तो बड़ी कड़वी, तो थोड़ी सी भी अंदर ना जाए उसने बाहर जाके थूक दी, और जितना खरबूजा बाकी था खाना मालिक ने अपने गुलाम को दे दिया, बोला ये तू खा।
तो उसने मालिक के चरणों में बैठ के सारा ही खरबूजा इतने प्यार से खाया जैसे मिश्री से भी मीठा। अब ध्यान देना, तो मालिक कहने हैरान हो गया, अरे लुकमान तुम्हें ये कड़वा नहीं लगा? बोला मालिक जब तू रोज मीठे मीठे पदार्थ देता था तो आज कड़वा दे दिया तो क्या हुआ, वो भी तो तेरे ही हाथों से आया है, वो भी मुझे मीठा है। तो गुरु के भाणे को मानना यह सच्ची भक्ति उसी की है जिसने गुरु के भाणे को मीठा करके मनिया है, शुक्राना किया। गुरु अर्जन देव जी ततियों लोगों पे भी बैठ के कह रहे हैं तेरा किया मीठा है। हम तो कहते हैं सुख हमें दे, दुख हमारे पड़ोसी को दे दे। उच्चारण करो श्री, नहीं ये भक्ति भाव नहीं, ये प्रेम भावना नहीं है गुरु की तरफ। जब प्रेम भावना होगी गुरु से तो सबके लिए सद्भावना होगी, सद्भावना के साथ शुभ मनोकामना होगी, शुद्ध मनोकामना के बाद त्याग होगा, त्याग के बाद प्रेम प्राप्त होगा। उच्चारण करो श्री राय। तो गुरु कृपा करे आप सभी संपन्न रहें, गुरु नानक मेरा करे आप सबको संपन्न रखे, संपन्न के साथ आपको प्रसन्न भी रखे। नहीं तो धन पर आधारित बहुत मिल जाते हैं पर प्रसन्नता नहीं होती मन में। उच्चारण करो श्री। बड़े बड़े अमीर देखे हैं, पूछा भाई ये कितना अमीर है, बोला जी 16,000 करोड़ रुपया है और शक्ल उसकी ऐसी है जैसे 3 दिन से रोटी नहीं मिली, ऐसे मुख मुरझाए। धन से खुशी नहीं आती, नाम जपने से चेहरे पे खुशी है। उच्चारण करो श्री राम। तो आप सब संपन्न रहें, हरे भरे रहें, फले फूले रहें, साथ में संपन्न के साथ प्रसन्न भी रहें, प्रसन्न के बाद परपन भी रहें। परपन का मतलब है अपने गुरु से जुड़े रहें और करते रहें उसका शुक्राना। शुक्राना शुक्राना सतगुरु कल भी तेरा शुक्राना, रोज रोज तेरा शुक्राना, सतगुर तेरा शुक्राना, सतनाम वाहेगुरु सतनाम। वाहेगुरु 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 सतगुरु तेरा शुक्राना, सतगुरु तेरा शुक्राना। सतगुरु तेरा शुक्राना, सतगुरु तेरा शुक्राना, सतगुरु तेरा शुक्राना। जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। शिव जी सदा
जय गुरु जी की।